हेलो एवरीवन, माय नेम इज आशुतोष और मैं अभी नोवा फॉर्मवर्क का एक कॉलम कैसे असेंबल करते हैं इसका एक डेमोन्स्ट्रेशन देने वाला हूँ। जैसा कि अभी हम देख रहे हैं, हमारे पास एक पैनल है जिसकी डायमेंशन 600 बाय 1235 है। इस पैनल का जो सरफेस है उसमें आप देख रहे होंगे कि ये कुछ होल्स आपको दिख रहे हैं जो कैप्स लगे हुए हैं। ये टाई रॉड होल्स है जो हमारे पैनल में प्रीफिक्स है। जब आप नीचे से चेक करेंगे तो पहला जो आपको मिलेगा वो 300 पर है और इसके बाद 600 पे एंड थ्रू आउट ये चलता रहेगा। इसकी जो थिकनेस रहेगी वो चारों तरफ से 80 mm रहेगी और इसके हर 150 mm पे लॉकिंग स्लॉट्स, जो लॉकिंग स्लॉट्स है उसमें हम यूज करते हैं राउंड पिन्स जो पैनल टू पैनल लॉक करने में काम आता है। जब हम 90 डिग्री मूव देते हैं एक कॉलम को तो उसके लिए हमें आउटर कॉर्नर की रिक्वायरमेंट होती है जिसकी डायमेंशन 80 बाई 80 है। जब हम इसको लॉक करेंगे तो हम इसको इस तरह से लगा लेंगे और इसके बाद राउंड पिन से हम इसे लॉक करेंगे। तो ये हमारा राउंड पिन रहा और ये की हैंडल होगा। इसको इस तरीके से हम लगाएंगे और इसको 90 डिग्री पे मुड़ देंगे। ये हमारा लॉक हो गया। अब ये दूसरी साइड से भी हमारा एक ये ओसी लगाएंगे। इस ओसी को भी इसमें ऐड करेंगे और सेम जो उधर में हमने लॉक किया है सेम वही तरीका है लॉक करने का। तो जैसा कि अभी हमने एक कॉलम का एक साइड दोनों तरफ आउटर कॉर्नर लगाया, हर 150 पे हमने इसे लॉक किया राउंड पिन एंड की हैंडल की मदद से। अब हमने इस साइड भी इसके अनदर साइड एक और पैनल ज्वाइंट किया है जो 600 का है एंड 600 बाई 600 का कॉलम ये ऑलमोस्ट हाफ रेडी है। अब आप देख रहे होंगे कि जब हमने इसे 90 डिग्री का मूव दिया है आउटर कॉर्नर की तरफ से तो ये टोटल ज्वाइंट हो चुका है। यहाँ से अब कोई एयर टाइट है तो स्लरी के अब कोई चांसेस नहीं है। सेम चीज़ को हम एक यहाँ से रोटेट करेंगे एंड यहाँ से रोटेट करेंगे। अगर इमेजिन कर रहे हैं कि एक कॉलम का साइज ये 600 की जगह पे और एक्सटेंड करना है 230, 250, 400, तो जैसे हमने यहाँ पर आउटर कॉर्नर लगाया, आउटर कॉर्नर ना लगा के हम इसमें एक साथ पैनल और लगाएंगे एंड जो उसका भी जो लॉकिंग मेथड होगा वो सेम रहेगा एज इट इज। बट अभी जो यहाँ पर हमें गिवन टास्क है वो 600 बाई 600 का कॉलम है, इसीलिए हमने इसको यहीं पर स्टॉप कर दिया है एंड आउटर कॉर्नर लगा के इसे 90 डिग्री पे मूव देंगे। तो हमने अभी स्टॉपर साइड भी 600 का इंस्टॉल कर दिया है। जैसा कि हमने आउटर कॉर्नर में हर 150 पे हर जगह लॉक किया है तो इसी तरीके से इसको भी हम लॉक करके इसे बंद कर देंगे। क्या आपने देखा कि अभी हमने कॉलम का चारों तरफ से असेंबली कर लिए हुए हैं। इसकी पिनवेज और लॉकिंग वगैरह सारे अरेंजमेंट हमारे हो गए हुए हैं। अब हम इसके बाद में वेलर इसका सपोर्ट लगाएंगे जो बॉटम से 300 पे आएगा और 600 पे आएगा। अभी हमारा वेलर है, इसको हम इस तरीके से यहाँ पे लगा देंगे। इसको टाई रॉड बोलते हैं। इसको हम यहाँ से लगा करके एक दूसरे के साथ कनेक्ट करेंगे। ये हमारा विग्नेट हुक है, इसको हम इस तरीके से लगाएंगे और इस तरीके से इसको घुमाते जाएंगे। अब ये हमारा दूसरा वेलर आ गया। जब पहला हम लगा लेंगे तो दूसरा को हम इस तरीके से इसके ऊपर में आ जाएगा। हमने एक 600 बाई 600 का कॉलम बनाया एंड विद द हेल्प ऑफ की हैंडल ओनली हमने इसके हर 150 पे राउंड पिन लगा के लॉक कर दिया। जब हमारा 600 बाई 600 का एक कॉलम रेडी हो गया, इसके बाद हमने इसकी सपोर्टिंग्स लगाई। सपोर्टिंग्स में हमारे टाई रॉड्स एंड वेलर्स हैं जो बॉटम से 300 एंड देन 600 एंड थ्रू आउट जो हमारी हाइट होगी वहाँ तक हम इसको लेके जाएंगे। अब हमारा ये कॉलम रेडी है। अब इसके बाद जब हम कास्टिंग करेंगे एंड पोरिंग करेंगे फिर डीशटरिंग का पार्ट आएगा। जब डीशटर करेंगे तो हम इसके विग नट्स लूज कर देंगे एंड टाई रॉड रिमूव कर देंगे एंड इजीली इसके बाद जो हमारे पिन्स हैं उसे डीलॉक कर देंगे। जैसा आपने देखा कि नोवा फॉर्मवर्क को असेंबल और डिसेंबल करना कितना इजी, सिर्फ पिन्स की मदद से और वेलर की मदद से हमने एक 600 बाई 600 करके कॉलम रेडी की। नेक्स्ट वीडियो में हम आपको दिखाएंगे कि इसके मेंटेनेंस एंड सेफ्टीज क्या क्या हो। प्लीज़ डू लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब दिस चैनल। थैंक्स फॉर वॉचिंग।